मिक्सर में किसी भी प्रकार की आवाज आ रही है तो सबसे मेन चीज रहती है बुश। कुछ इस तरीके से बुश रहता है, आप यहाँ पर देख लो प्ले आ जाता है इसमें बुश में, तो इसी वजह से आवाज आनी शुरू होती है मिक्सर में। अगर आपको कुछ एक्सपीरियंस है तो आप बुश आप घर पर लगा सकते हो। ये तो मैंने अभी डिसअसेंबल किया है इसको, तो पूरा मोटर खोल के आपको जो है बुश चेंज करना पड़ता है। जो भी अलग अलग मिक्सर ब्रांड आते हैं उनके हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। रेगुलर मिक्सर है, 80% मिक्सर जो है कुछ इसी प्रकार से इसका मोटर रहता है। और इस बुश को जल्दी से जल्दी आप चेंज करवा लीजिए, नहीं तो मोटा खर्चा निकलना पड़ता है। आर्मेचर भी जल सकता है और ऑयल भी जल सकती है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए।